हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो चलो आज मैं सबकी फेवरेट रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ, जो कि है चाय, जो कि सबकी फेवरेट होती है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ मसाला चाय। तो चलो मैं आपके साथ मसाला चाय की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक पैन रख दिया गर्म होने के लिए। तो मैंने इसको सिम गैस पे मैं इसको रख दूंगी। इसको मैं गर्म होने दूंगी। पैन हमारा गर्म हो चुका है। तो यहाँ सबसे पहले मैंने ले ली है छोटी इलायची 50 ग्राम, 2 बड़े चम्मच ले लिया है मैंने काली मिर्च, 4 से 5 ले लिया मैंने बड़ी इलायची, 2 बड़े चम्मच ले लिया मैंने लौंग, 2 बड़े चम्मच ले लिया मैंने मीठी सौंफ और 3 से 4 ले लिया मैंने तेज पत्ते। अब मैं इनको स्लो गैस पे मैं इनको गरम करूंगी, अच्छे से रोस्ट होने दूंगी। इसको मैं 2 से 3 मिनट इसको मैं गरम करूंगी। मसाला हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। मैंने पैन को खाली कर दिया है। आप देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ साइड में निकाल लिया है। इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी अब मैं। और यहाँ पैन मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी तुलसी पत्ता। तुलसी पत्ते को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और ड्राई कर लिया है। इसके साथ ही डाल दूंगी मैं तुलसी लीफ सीड्स। तो देख सकते हैं आप। तो इसको अब मैं अच्छे से गरम कर लूँगी, इसको पका लूँगी, रोस्ट कर लूँगी इसको मैं। ये हमारे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसको भी निकाल लूँगी। मैं इसी में ही इसको मिक्स कर दूंगी। ये हमारे अच्छे से गर्म हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब मैं इसको कर लूँगी, ग्राइंड कर लूँगी इसको मैं बारीक। और फिर बनाएंगे हम इसकी मसाला चाय। तो इससे हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो भी बहुत अच्छा रहता है। और ये बच्चे बड़ों के लिए बहुत फ़ायदे की चीज़ है। ये सर्दी ज़ुकाम अगर होता है और हम मसाला चाय अगर हम बना के पीते हैं तो इससे फ़र्क पड़ता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बूढ़ा हो। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो चलो मैं इसको पीस लेती हूँ। ये हमारा पिस चुका है, देख सकते हैं। अब मैं इसमें एक चीज़ मिलाऊंगी, ड्राई जिंजर, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने यहाँ पे 2 बड़े चम्मच मैंने ड्राई जिंजर ले लिया है, देख सकते हैं आप। इसको मैं इसमें मिक्स कर दूंगी और इसको अच्छे से मिला लूँगी। मैं इसको छानूंगी नहीं, क्योंकि जब हम चाय में डालेंगे तो हम चाय को तो ऑलरेडी छानेंगे, तो उस टाइम ये भी छन जाएगा। तो इसको मैं ऐसे ही मिला के एक कांच की बोतल में रख लूँगी। और इसको हम 1 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। और वैसे तो ये जब तक चले तब तक ये चलेगा। उसके बाद आप दोबारा बना सकते हो ये मसाला चाय का। तो इससे चाय बहुत ही टेस्टी बनती है और इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। और ये हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है मसाला। तो चलो अब मैं बनाती हूँ चाय, मसाला चाय। तो मैंने यहाँ पे पैन को गैस पे रख दिया है। तो इसमें मैंने 1 गिलास मैंने पानी डाल दिया है, आप देख सकते हैं। मैं इसको अब बॉईल कर लूँगी, अच्छे से गर्म होने दूँगी मैं पानी को। पानी हमारा उबल चुका है। तो यहाँ मैं 2 चम्मच डाल दूँगी इसमें चाय पत्ती। इसके साथ ही डाल दूँगी मैंने जो अभी चाय मसाला बनाया था, तो 1 चम्मच चाय मसाला डाल दूँगी। 2 चम्मच डाल दूँगी इसमें मैं चीनी।
चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, कम ज़्यादा अपनी इच्छा से आप ले सकते हो। चाय हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसमें जितना मैंने पानी डाला था मैंने उतना ही मैंने यहाँ दूध डाल देना है। आप दूध अगर कम दूध वाली चाय अगर आप पीते हैं तो आप दूध कम भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दूध फुल क्रीम दूध लिया है मैंने, तो मैंने अब इसको उबाल लेना है। और अब मैं इसमें साथ ही डाल दूँगी, यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे जिंजर को मैंने कद्दूकस कर लिया। ये मैंने फ्रेश जिंजर लिया है, तो इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है चाय में। तो मैं इसके साथ इसको उबाल लूँगी और अब इसको ज़्यादा नहीं काढ़ूँगी, मैं सिर्फ 1-2 उबाल आने तक ही इसको पकाऊँगी और उसके बाद हमारी मसाला टी बिल्कुल रेडी है। हमारी गर्मा गर्म चाय मसाला चाय बिल्कुल रेडी है। तो अब मैं करूँगी इसको सर्व। तो आप ज़रूर एक बार मेरी ये रेसिपी ट्राई करें और आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये मसाला चाय कैसी लगी। तो चलो अब मैं डालती हूँ इसको कप में और इसका लेती हूँ मज़ा इसको पीने का। तो हमारी गर्मा गर्म चाय बिल्कुल रेडी है, देख सकते हैं आप। तो आप ज़रूर ट्राई करें मेरी ये रेसिपी और आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरी जो भी मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो गर्मा गर्म चाय बिल्कुल रेडी है, तो आप इंजॉय करें, मैं भी इंजॉय करती हूँ। धन्यवाद।